इस वीडियो को देख के लगता है कि इंसानियत आज भी जिंदा है। इन दादी माँ के पास पैर धोने के लिए टप नहीं होता है, तो ये एक तरबूज को काट के उसमें पानी भर के अपना पैर धो रही होती है। तभी वहाँ एक लड़का आता है और इन दादी माँ का मजाक बनाता है और उनके तरबूज को तोड़ के चला जाता है और दादी माँ उदास होकर रोने लगती है। तभी एक लड़की आती है और वो दादी जी को चुप कराती है और वो डिसाइड करती है कि मैं इनके लिए एक टब बनाऊंगी। सबसे पहले वो एक लकड़ी का टुकड़ा लाती है, उसको काटती है और छीलती है, फिर बराबर हिस्सों में काट भी लेती है। बराबर हिस्सों में काटने के बाद वो लकड़ी में छेद कर देती है और टब के आकार में जोड़ना शुरू कर देती है। टब की आउटर बॉडी बनके तैयार है। अब बारी है बेस बनाने की। जो इस वीडियो को लाइक करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करेगा, गणपति बाबा उसकी हमेशा मदद करेंगे। हमारा टब बन चुका है। अब बारी उसमें कलर करने की। कलर करने के बाद लड़की दादी माँ को टब दे देती है और दादी माँ खुश हो जाती है।